सो गाइज नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। बहुत सुंदर आर्टिकल आया है 750 का। हाँ जी, चौक गए ना, 750 का कॉटन का सूट आएगा। कॉटन की पैंट आएगी 2.5 मीटर की, कॉटन का ही दुपट्टा आएगा 2.5 मीटर का, और कॉटन की शर्ट आएगी 2.5 मीटर की। बट इसमें जो प्रिंट आएंगे ना वो 4 आएंगे। एक प्रिंट आएगा ऐसा, एक प्रिंट आएगा ऐसा, और एक प्रिंट आएगा। बहुत सुंदर है। गिफ्टिंग के लिए अगर आप लोगों ने लेना है तो प्लीज ले लो। बहुत सुंदर है। जैसे कि राखी आ रही है, राखी के लिए गिफ्ट का पर्पस के लिए बहुत सुंदर पीसेस हैं, और सगनों वाले कलर भी हैं। तो सगने वाला कलर लेने आ जाओ जल्दी से मेरे स्टोर पर। 750 इसका प्राइस आएगा। बुकिंग नंबर हमारे वो 3 ही रहेंगे, और कहीं मत जाना।